नमस्कार, मैं अपूर्वा। आप देख रहे हैं कलयुग न्यूज। आइए बढ़ते हैं कुछ खबरों की ओर। शिवसागर प्रखंड के मालदहा गांव में आप सबकी आवाज आशा पार्टी के एक दिवसीय कार्यकर्ता सम्मेलन में मंगलवार को दोपहर 12 बजे के करीब पूर्व केंद्रीय मंत्री और पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह पहुंचे। जहां पूर्व मंत्री आरसीपी सिंह का हजारों की संख्या में मौजूद कार्यकर्ताओं ने उनका फूल मालाओं के साथ भव्य स्वागत किया है। बताते चले कि इस कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रखंड अध्यक्ष गुड्डू ओझा कर रहे थे, जबकि मंच का संचालन राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह चेनारी विधानसभा के भावी विधानसभा प्रत्याशी सुनील रजक ने किया है। वहीं मंच का संचालन कर रहे सुनील रजक ने कहा कि सरकार का इकबाल खत्म हो चुका है, प्रशासनिक तंत्र विफल हो गया है और सभी विभाग मनमानी कर रहे हैं। उन्होंने राजनीतिक इतिहास का उल्लेख करते हुए कहा कि जैसे जनसंघ से भाजपा बनी, जनता दल से जनता दल, जॉर्ज फिर समता पार्टी और अंत में जदयू बनी, वैसे ही जदयू के समाप्त होने पर बिहार में आशा सत्ता में आएगी और खुशहाल बिहार की नींव रखेगी। उन्होंने कार्यकर्ताओं को याद दिलाया कि जब वे आईएएस अधिकारी थे तब उनके प्रशासनिक नेतृत्व में बिहार ने कुशासन से सुशासन की ओर कदम बढ़ाया था और जब उन्होंने 2010 में पार्टी का नेतृत्व किया तो संगठन को बूथ स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक मजबूती दी थी। उन्होंने जोर देकर कहा कि आशा भले ही एक नई पार्टी हो, लेकिन इसका नेतृत्व अनुभवी और प्रशासनिक क्षमता में जो 2025 में सत्ता में भागीदार बनेगी। इस अवसर पर रवि रंजन सिंह राष्ट्रीय महासचिव ने कहा कि वर्तमान मुख्यमंत्री अवैध कब्जे में आ चुके हैं और जब तक आर सरकार में थे तब तक बिहार निरंतर प्रगति कर रहा था, लेकिन साजिशन उन्हें सत्ता से दूर कर दिया गया क्योंकि उन्होंने दलितों और पिछड़ों को सत्ता में भागीदारी देना शुरू किया था। उन्होंने कहा कि आरसीपी सिंह ने प्रशासनिक सेवा और विधायिका दोनों में उल्लेखनीय योगदान दिया है, जिससे बिहार और देश ने अभूतपूर्व विकास देखा है। अब उनके नेतृत्व में आशा बिहार को खुशहाल बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। अपने संबोधन में मुख्य अतिथि माननीय आरसीपी सिंह ने कहा कि हम किसी व्यक्ति के विरोधी नहीं, उन नीतियों के विरोधी जो समस्याओं को पैदा कर रही है। सभी परिवारों को खुशहाल बनाने और किसानों और युवाओं की पूर्ण भागीदारी सुनिश्चित करने तथा सभी को समान अवसर प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। अक्षय ऊर्जा का मुख्य स्रोत बनाया जाएगा। खाद्य संस्करण वाले उद्योग शुरू करेंगे। युवाओं को जब तक रोजगार नहीं मिलेगा तब तक एक मुश्त राशि मिलती रहेगी। नारी शक्ति के लिए अन्य पार्टियों जो वादा कर रही हैं, उससे ज्यादा डीबीटी से राशि देंगे। किसानों के लिए केंद्र सरकार से ज्यादा सम्मान निधि तौर पर डीबीटी के माध्यम से सम्मान राशि देंगे। ऐसे सैकड़ों योजनाएं हैं जहां शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार और सम्मान हर नागरिक का अधिकार होगा। मुंगेर की धारित यह पार्टी बिहार की नई राह को प्रशस्त करेगी और जनता को खुशहाल बिहार की ओर ले जाएगी। करके जिनको चेनारी का नेतृत्व करना है, आदरणीय सुनील रजक जी, अभी जिनका आप सुन रहे थे हमारे जिलाध्यक्ष आदरणीय जगदीश बाबू, उनके बगल में बैठे हुए हैं। कल इनके यहाँ कार्यक्रम था, वो भी हमारी पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं आदरणीय राजेंद्र शाह जी। हमारे यहाँ भी सुन रहे थे जो हमारे पार्टी के महासचिव हैं, बगल दिनारा में इनका भी कार्यक्रम आगे हो रहा है। रवि रंजन जी, हमारे मिश्रा जी, हमारे गुड्डू ओझा जी और जितने भी हमारे यहाँ सब पार्टी के वरीय नेता उपस्थित हैं। चेनारी क्षेत्र के हमारी सभी सम्मानित नारी शक्ति यहाँ हैं, हमारे सब यहाँ बुजुर्ग लोग हैं, नौजवान साथी हैं। तो आप सब लोगों को सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग यहाँ इस कार्यक्रम में शिरकत की। और मैं सुनील रजक जी को इसलिए भी बधाई देना चाहता हूँ कि भाई जो पंडाल उन्होंने बनाया है, तो पंडाल में जो कपड़े लगाए गए हैं उनका जो रंग है ना, आप देख रहे हैं सबसे नीचे रंग है वो नीला, बीच में है वो पीला और सबसे ऊपर जो है वो हरा। यही अपनी जो पार्टी है, आप सबकी आवाज आशा। आपको लेकर सर का क्या रणनीति है पार्टी की? देखिए, अगले जो विधानसभा यहाँ होने हैं, आप सब जानते हैं कि भाई सितंबर, अक्टूबर, नवंबर महीने में बिहार में विधानसभा का चुनाव है और हमारी पार्टी इसकी पूरी तैयारी कर चुकी है। हर एक विधानसभा में हम लोग सम्मेलन भी कर रहे हैं। कल आपके जिले में आपने देखा, हम लोग वहाँ करगहर विधानसभा की कोचस में हम लोगों ने बैठक किया था और आज यहाँ चेनारी विधानसभा की बैठक हुई। इस प्रकार बिहार के बहुत सारी विधानसभाओं में हम लोग बैठकें हो गई हैं और आगे हो भी रही है। तो पूरी तरह से हम
जो 2025 का बिहार विधानसभा है उसकी तैयारी हम लोग। सर बिहार में जो धाराएं हैं राजनीति की, एनडीए का और इंडिया गठबंधन का, तो सर किसी धारा में बहेंगे या खुद अपना रणनीति रहेगा? देखिए, धाराएं हमेशा बनती रहती हैं, धाराएं अलग अलग होती भी रहती हैं। अभी तो जो अपनी ताकत है उसको हम लोग बढ़ाए हैं, उसको हम बढ़ा रहे हैं, बढ़ाते हैं। लेकिन भाई जिसकी चर्चा आप कर रहे हैं, जो लोग भी अगर समझेंगे कि हमारी ताकत है, हमसे सहयोग की अपेक्षा करेंगे, तो हम भी उनसे सहयोग करेंगे। तो हमारे मन में किसी के प्रति किसी प्रकार का प्रेजुडिस नहीं है। हम बिल्कुल खुले मन से, हम किसी के खिलाफ नहीं। जो हमारे साथ जुड़ना चाहेंगे हम उनसे जुड़ेंगे। तो किसी के प्रति कहीं बातचीत हुई है क्या सर की? देखिए, एक बात बताइए, मैं तो 43 सालों से जो है पब्लिक लाइफ में हूँ, और बिहार में भी आप जानते हैं कि मैं कितने वर्षों से हूँ, और बिहार में जितने दल हैं, उनके जितने बड़े नेता हैं, सबसे मेरे व्यक्तिगत संबंध रहे हैं, तो बातचीत तो होते रहती है। फिर मतलब अभी तक खुलासा कब तक करेंगे सर? अभी तो समय है ना, जी हाँ। समय पर हम लोग निर्णय लेंगे। तो सर आपकी पार्टी के दरवाजे खुले हुए हैं सभी के लिए। मैंने बताया ना कि देखिए, हम अपनी पार्टी हम हवा में नहीं है भाई। हम चाहते हैं कि भाई हमारी ताकत, तो हमारी ताकत को जो समझेंगे, जो हमारी ताकत को पहचानेंगे, हमारी ताकत को सम्मान करेंगे, उनके साथ हम समझौता करेंगे। सर अगर आपकी टीम सरकार में आती है आपकी पार्टी, तो क्या केंद्र सरकार से मैंने उसके साथ साझा करेंगे आप? देखिए, अभी तो बिहार सरकार की हम लोग बात कर रहे हैं, तो बिहार सरकार में जो भी मैंने बताया कि अगर हमारे साथ सहयोग करेंगे तो हम लोग करेंगे। और केंद्र में तो मंत्री रहे हैं, तो भाई कहीं से कोई अगर हमको